मैम, ये जो थेरेपी हुआ पहले थोड़ी देर में, ठीक है, आपको कैसा लग रहा है, कैसा महसूस हो रहा है? काफ़ी रिलैक्स लग रहा है, मतलब अभी ऐसा लग रहा है कि सांस मेरे लंग्स तक जा रहा है, जितना वो अटका हुआ सारा चीज़ था वो ऐसा लग रहा है कि जैसे वो खुल गया है एंड आई एम फीलिंग वेरी गुड। तो स्पेशली मेरे जो कंधे वगैरह में था उससे काफ़ी रिलैक्स लग रहा है। और जो बैक पेन था, जो बैक में जो बैक पेन था, इनफैक्ट मेरे को पता भी नहीं था कि वो जहाँ जहाँ बजा है वहाँ पे प्रॉब्लम थी भी मुझे, बिकॉज मुझे तो जनरली यहाँ एंड बैक में लगता था, बट जब आप ट्रीटमेंट किए तो उसके बाद मुझे फील हो रहा है कि हाँ वहाँ पे भी अटका हुआ था एंड नाउ इट्स लाइक। इस थेरेपी के बारे में पहला है आप, मतलब पहला ले लिया, हाँ। ठीक है, तो इस थेरेपी के बारे में कुछ कहना चाहते हैं आप? ये एक्चुअली थेरेपी मेरे हस्बैंड का वो है, खोज है। अच्छा, तो इनिशियली उन्होंने एक बार पहले भी करवाया हुआ था, अभी उनका सेकंड टाइम है। तो इसलिए कि उन्होंने बोला कि जब तुमको इतना बैक वो हो रहा है, पेन हो रहा है, तो तुम एक बार ट्राई करो। तो इसलिए कि उनके बोलने पे ही मैंने ट्राई किया। तो थैंक यू मैम। ये जो मैंने वीडियो लिया, ये मैं सोशल मीडिया में छोड़ सकता हूँ, कोई दिक्कत है?